Welcome back, children. Last lecture, we had done the two methods of DAC, that is digital to analog conversion. The first one was weighted resistor method, and the second method was R2R method. We had seen the numericals also. So like I said in the previous classes, both are going to be asked in some form or the other. If theory of weighted resistor is asked, numerical of R2R will be asked. If theory of R2R is asked, numerical of weighted resistor method will be asked. So both of them will be asked somewhere or the other. And it's very easy, like we already saw the numericals. Coming to the next part, that is analog to digital conversion. It's also known as ADC. So what is that? Analog to digital conversion is whatever signal, analog signal we have got, that we have to digitize, that the computer is going to digitize it. That is known as, so we need a converter for that, obviously, isn't it? That device is known as a analog to digital converter. Now, in this type ADC, there are actually four types. I will be sharing my screen. The first one is simultaneous ADC. Second type is counter type ADC. Third type is successive approximation. And fourth type is continuous ADC. Okay. Now in your textbooks also, till successive, it is there. Three types are there. Okay. I'll just share my screen and show you all. Okay. So all these three, the first three are given in your textbooks. Okay. These three methods are there in your textbook. Fine. But in your syllabus, the fourth one is not there. Continuous ADC is not there. And in the 25% reduction syllabus, this portion is also deleted. Successive approximation type. Ye wala bhi delete kiya hua hai. Aapke textbook mein hai wo, toh aap cross kar dijiye. That's not there in your syllabus. Okay. So we will be seeing these two methods. Simultaneous type and counter type ADC. Okay, so out of that, the first one is simultaneous type ADC. The circuit diagram is on the board. Now, what is simultaneous ADC? Matlab, aapne agar op-amp chapter playlist mein, op-amp, the playlist is there, all videos are there. Op-amp as a comparator humne dekha tha, right? Op-amp as a comparator means op-amp is it's a three terminal device. It has got two inputs and one output. Op-amp aisa ek device hai, iske two inputs hai, inverting, non-inverting aur ek output hai, right? Toh wo do input pe jo bhi aap input dete ho, usko wo compare karta hai. Thik, compare matlab tulna karna. Kaun sa bada hai? If I have got two inputs A or B, A bada hai ya B bada hai ya dono equal hai? Uske hisab se wo output deta hai. So it's very, comparators are very useful in electronic devices, you know. Kahin kuch comparison karna hai, kaun sa voltage zyada hai, kaun sa binary value zyada hai, ya kuch bhi, jo bhi comparison karna hai, kaun sa terminal pe voltage zyada aa raha hai, toh aap can use a comparator. Okay, so comparator, if you want to see the detailed version of it, please visit the playlist. I will give you a short revision of comparator because in this type of analog to digital voltage, analog to digital matlab, analog matlab any decimal value ka voltage, like 15 volts, 16 volts, 17 volts, usko hum analog bolenge. Theek hai? Analog voltage ko mujhe digital mein karna hai. Digital matlab binary value 0 ya 1. To mujhe wohi value, abhi agar maine bola 2 volts, agar maine bola 2 volts, to uska mujhe binary mein aana chahiye answer 0 1 0. If it is in 4-bit, then I should get like this. लेकिन analog में कैसा होगा? Analog में कुछ ऐसा दिखेगा. तो लेकिन मुझे binary में चाहिए. ये 2 volt में ऐसे लिखूंगी तो computer को नहीं समझेगा. तो इसीलिए we need an analog to digital converter ADC जो ऐसा करेगा. इसको convert करके कुछ ऐसा होना चाहिए. 2-bit हो सकता है, 3-bit, 4-bit हो सकता है. It depends. Okay? But we need something like this. Okay, so that is the requirement of ADC. Okay, analog to digital converter. And if you look at the first method, simultaneous, it is a comparator.
तो वो मैं बता रही हूँ कि बेसिक कंपैरेटर क्या करता है वो पहले याद रखो. कंपैरेटर इज अ थ्री टर्मिनल डिवाइस, दो इनपुट्स है, नॉन इनवर्टिंग टर्मिनल, इनवर्टिंग टर्मिनल एंड वन आउटपुट. ओके, अगर दोनों पे वोल्टेज होता है, अगर इनवर्टिंग नॉन इनवर्टिंग, ये जो प्लस है उसको बोलते हैं नॉन इनवर्टिंग, अगर नॉन इनवर्टिंग वोल्टेज इनवर्टिंग वोल्टेज से ज्यादा है, ये वाले डंडे पे जो वोल्टेज है वो डंडे पे जो वोल्टेज है वो डंडे पे जो वोल्टेज है, ये वोल्टेज से अगर ज्यादा है देन वी गेट आउटपुट प्लस वी सैट. वी सैट मतलब सैचुरेशन वोल्टेज. ओके, वी गेट प्लस वी सैट. लेकिन डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में प्लस वी सैट को हम हाई लॉजिक देते हैं. कौन सा लॉजिक है? हाई लॉजिक. ठीक है, अगर नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल इन्वर्टिंग टर्मिनल से लेस है तो हमको आउटपुट मिलता है माइनस वी सैट, और माइनस वी सैट डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में होता है लो लॉजिक. ठीक है, अगर दोनों इक्वल है, प्लस इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग के टर्मिनल के वोल्टेजेस दोनों इक्वल है तो आउटपुट विल बी जीरो. ओके, दिस यू शुड रिमेंबर फॉर द आउटपुट ऑफ दिस. सो लेट अस सी द सर्किट डायग्राम. What you can see in the circuit diagram is there is a resistive network over here. Okay, उसको reference voltage दिया है V, और अपना ये अपना input नहीं है, वो reference voltage है, main voltage है. अपना actual voltage यहाँ पे है, आपको दिख रहा है? Analog input. Analog input दिया गया है तीनों comparators पे. तीनों comparator का एक input, तीनों comparators को एक-एक input अपना analog input है, and the second input is coming from this resistive circuit. Now we need to find the value of these resistances. Okay. Now we can use voltage divider rule. In the previous class also for R2R method also I have taught you. Again I have revised what is voltage divider rule. What is voltage divider rule? Jo mujhe node ka jo voltage chahiye. Whatever. For example, main yahan pe likhti hu node A. ठीक है, एंड वोल्टेज ओवर देयर आई विल राइट वी ए. ओके, सो फॉर वी ए, इफ आई वांट वी ए, देन वी ए जो रेजिस्टेंस का अपने को जो नोड का वोल्टेज हमें चाहिए, दैट वो नोड कितने रेजिस्टेंसेस के ऊपर है वो रेजिस्टेंस पूरा आपको लिखना है. ठीक है, ये नोड कौन से रेजिस्टेंसेस के ऊपर है? 1, 2, 3, राइट. तो अगर अगर मैंने आई डोंट नो द वैल्यू ऑफ द रेजिस्टेंस, सो आई एम राइटिंग आर, दिस इज आर, दिस इज आर, दिस इज आर, दिस इज आर, ऑल द रेजिस्टेंसेस आर सेम. ओके, सो डोंट वरी अबाउट दैट. आर है तो मुझे वी ए चाहिए, तो जिसके ऊपर है वो कौन से रेजिस्टेंस के ऊपर है, वहां से नीचे सबका एडिशन करना है. सो 1, 2, 3, सो इट विल बी 3R अपॉन टोटल वो लाइन पे कितने रेजिस्टेंसेस है, टोटल रेजिस्टेंस. सो हाउ मेनी? 1, 2, 3, 4 अपॉन 4R इनटू टोटल वोल्टेज. इनटू वो लाइन पे टोटल वोल्टेज कहां पे है? वो लाइन पे टोटल वोल्टेज है रेफरेंस वोल्टेज. सो इनटू वी. आर आर गेट्स कैंसल्ड. दिस पॉइंट पे, ये पॉइंट पे है आपका वैल्यू 3/4 वोल्ट्स. Okay, that node has the voltage of 3/4 volts. The resistances all are same. R. ठीक है, अब ये वाले नोड का मुझे चाहिए वैल्यू. क्यों चाहिए? मैं क्यों ढूंढ रही हूँ ये वोल्टेजेस? क्योंकि कंपैरेटर को चाहिए. कंपैरेटर अभी इनपुट और ये वोल्टेज को कंपेयर करेगा. ठीक है, तो कंपेयर करके बड़ा है या छोटा है तो ही हम कैरेक्टराइज कर सकते हैं. ठीक है, तो ये हमको डिजिटल में आउटपुट मिलेगा. हाई लो में आउटपुट यही बंदा देगा ना, इसीलिए हमको वो चाहिए. ये पॉइंट पे देखो, वोल्टेज डिवाइडर रूल अगेन अप्लाई करो. किसके सिर के ऊपर बैठा है ये नोड? ये दो लोगों के पीछे, ये दो लोगों के ऊपर बैठा है ये, है ना. तो हाउ मेनी? इफ आई टेक अगेन, अगर मैं ये पॉइंट को वी ए बोलती हूँ, तो वी ए कितने लोगों के ऊपर बैठा है? दो. सो 2R, R प्लस R इज 2R अपॉन टोटल कितने लोग हैं वो लाइन में? टोटल कितने लोग हैं? 4R इनटू
total voltage. RR gets cancelled. 2 1s are 2 2s are. The value of this node is 1 by 2 V. 1 by 2 V. Now come to this point. ये point का voltage चाहिए मुझे. ये point. कितने लोग हैं नीचे? एक ही बंदा है नीचे. So 1. Upon how many are there in that line? 4. RR will get cancelled. इसे मैं लिख नहीं रही. I hope this is visible. 1 by 4. ठीक है? RR रहेगा वो cancel होगा इसीलिए मैं नहीं लिख रही. Into total voltage that is V. So we have got the value, the voltage value at every node. और analog input भी है comparator को. ठीक है? Clear है? Now since we have got these value 1 by 4, 1 by 2, 3 by 4, we have certain criteria. अगर input voltage 0 to 1 by 4 के बीच में है, आप consider कर सकते हो 0.1 volt. अगर input है 0.1 volt, 0.1 volt किसके बीच में आएगा? 0 to 1 by 4 में आएगा. ये numbers क्यों लिए हैं ऐसे 1 by 4, 1 by 2, 3 by 4? क्योंकि ये इधर हमको ऐसे मिल गया. तो हमको ये reference जैसे हम लेंगे. ठीक है? इसीलिए. Now if the input voltage is between 0 to 1 by 4, 1 by 4 means 0.25. Okay? तो इसीलिए if the input voltage जो भी हमको convert करना है digital में, if it is between 0 to 1 by 4, then let us see what happens. Suppose 0.1 है. ठीक है? मैंने analog input दिया 0.1. ठीक है? यहाँ पे क्या है? 1 by 4. 1 by 4 मतलब 0.2. ठीक है? इधर ये point पे है 0.2 और input है 0.1. किससे compare होगा? 0.2 और 0.1 से compare होगा. कौन बड़ा है? Plus. Non-inverting terminal बड़ा है? That means if the plus वाला non-inverting terminal बड़ा है, तो आपको कौन सा logic मिलने वाला है? If the non-inverting here non-inverting terminal is not greater. Non-inverting terminal तो 0.1 है. तो ये plus पे non-inverting terminal पे है 0.1 और inverting terminal पे है 0.25. कौन ज्यादा है? कौन सा ज्यादा है? 0.25 ज्यादा है. तो non-inverting terminal जो minus वाला है वो ज्यादा होता है. तो क्या आता है output? Low. तो ये आया low. First comparator ने क्या दिया? लो. सेकंड में देखो 1 by 2 है. 1 by 2 मतलब half. तो 0.1 कंपेयर होगा 0.5 से. कौन बड़ा है दोनों में से? 0.1 बड़ा है या 0.5 बड़ा है? ऑब्वियसली 0.5 बड़ा है. वो कौन से टर्मिनल पे है? इनवर्टिंग टर्मिनल पे है. तो इनवर्टिंग टर्मिनल अगर बड़ा है तो क्या आता है आउटपुट कंपैरेटर का? लो. तो कंपैरेटर नंबर 2 ने भी लो दिया है. C3 3.4, that means 0.7, right? 0.7 something. So that is also, you are going to compare 0.1, jo mera analog input tha, wo bhi 0.7 something se compare hone wala hai. Kaun sa bada hai? 0.1 bada hai ya 0.7 bada hai? 0.7 bada hai. To matlab negative wala bada hai. To kya aega output? Low. Low, low, low. Matlab 0, 0, 0. This will go to the encoding network. ठीक है, encoding network इसको digitize करेगा. Low, low, low मतलब encoding network को समझ में आएगा. Low, low, low मतलब 0 है. You will get output 0, 0. तो क्या आ गया पहला? 0 आ गया. ठीक है, fine. Next, if your input is between 1 by 4 to 1 by 2, that is 0.25 से लेके 0.5 तक अगर है. तो for example, मैं लेती हूँ 0.3. ठीक है? 0.3 लेते हैं हम इनपुट. अब फर्स्ट केस में देखो 0.3 है मेरा इनपुट. 0.3 कंपेयर्ड विद 1/4. 1/4 मतलब 0.25. कौन सा बड़ा है? 0.3 बड़ा है मतलब प्लस वाला बड़ा है, राइट? सो प्लस वाला अगर बड़ा है, सॉरी प्लस वाला अगर बड़ा है तो व्हाट इज योर आउटपुट? योर आउटपुट इज हाई. तो पहला कंपैरेटर क्या देगा? हाई देगा. Okay, next, 0.3 is compared with this, 0.5, 0.3 compare होने वाला है 0.5 से. कौन बड़ा है?
0.3 बड़ा है या 0.5 बड़ा है? 0.5 बड़ा है। कौन से टर्मिनल पे लगाया है? इन्वर्टिंग टर्मिनल पे लगाया है। इन्वर्टिंग टर्मिनल लगाया तो क्या आएगा? लो। सिमिलरली C3, थर्ड कंपैरेटर, 0.7 से कंपेयर करना है। 0.3 को इस बार हमें कन्वर्ट कर कंपेयर करना है 0.7 से। अगेन नेगेटिव वाला ज्यादा बड़ा है तो मुझे आएगा लो, फिर से लो। सिमिलरली इफ इट इज बिटवीन 0.5 एंड 0.7, यू कैन टेक 0.6 एज द एग्जाम्पल। 0.6 एग्जाम्पल लेते हैं। 0.6 से इस बार मेरा इनपुट क्या है? 0.6। 0.6 को पहले हमें कन्वर्ट करना है, पहले हमें कंपेयर करना है फर्स्ट वाले कंपैरेटर, दैट इज 1/4, दैट इज 0.25। कंपेयर करते हैं 0.25 से, कौन सा बड़ा है? 0.6। तो प्लस इन नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल बड़ा है तो यू गेट लॉजिक हाई, यू गेट लॉजिक हाई। फॉर सेकेंड वन 0.5 से कंपेयर करना है, 0.5 से कंपेयर करते हैं, 0.5 कौन सा बड़ा है? नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल बड़ा है, अगेन यू विल गेट हाई, अगेन यू विल गेट हाई। थर्ड वन 0.7 से कंपेयर करना है, 0.7 से मैं कंपेयर कर रही हूँ कौन सा नॉन इन्वर्टिंग बड़ा है, मतलब मेरा लो आएगा, इधर आया लो। सो इन दिस केस वन कंपेरिटर इज हाई, देयरफॉर इट इज 0.1। वन कंपेरिटर इज हाई, बाकी दोनों है लो है तो इनकोडिंग नेटवर्क में जाएगा। वन कंपेरिटर इज हाई, देयरफॉर इट इज 0.1। यहाँ पे कितने हाई है? 2। इट गोज टू द एनकोडिंग नेटवर्क, यू गेट 1.0, दैट इज 2। And in the third case, if it is between 0.7 and 1, so for example, it is 0.8, वो तो सब comparators में से ज्यादा है, तो सब comparators high देंगे and you will get both the digits high, that is digital number 3. Okay, so this is how it converts analog input into digital format. Okay, अब कितने comparators need होंगे? There you can find out by the formula 2 raised to n minus 1. Okay, अब ये है 2-bit, right? This is 2-bit, 2-bit output आ रहा है, तो 2 raised to 2 minus 1, that is 4 minus 1, that is 3. 3 comparators are required. ठीक है, समझ में आया कितने comparators हैं? तो मतलब अगर मुझे 16-bit चाहिए output में तो कितने कंपैरेटर्स लगेंगे? 2 raised to 16 minus 1, सोचो कितने कंपैरेटर्स लगेंगे। दिस इज द डिसएडवांटेज ऑफ दिस पर्टिकुलर मेथड। इट बिकम्स, इफ एज द नंबर ऑफ बिट्स इंक्रीज, द सिस्टम बिकम्स बल्की, बहुत कंपैरेटर्स लगेंगे, बहुत जगह लगेगी, बहुत बल्की बन जाएगा एंड इट विल नॉट गिव द डिजायर्ड आउटपुट। ओके, सो फॉर हाई रेजोल्यूशन मतलब मोर बिट्स, राइट? जितना ज्यादा बिट्स उतना हाई रेजोल्यूशन, राइट? अगर आप आपके एलईडी टीवीज देखते हो तो आजकल एलईडी टीवीज इतना रेजोल्यूशन उतना रेजोल्यूशन, जितना ज्यादा रेजोल्यूशन उतने स्क्रीन में क्लैरिटी आएगा आपका, राइट? दैट मींस इट हैज मोर पिक्सेल्स, इट हैज मोर बिट्स, फाइन? तो आपके टीवी में अगर देखा है तो छोटे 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 स्क्वायर्स बने, दैट इज नोन एज पिक्सेल। तो इसलिए आपके ये सैमसंग ने एलईडी टीवी लॉन्च किया, कोई दूसरे कंपनी ने एलईडी टीवी लॉन्च किया दूसरे पिक्सेल का, जितना हाई रेजोल्यूशन का वर्ड आप सुनते हो, रेजोल्यूशन, जितना हाई रेजोल्यूशन उतना ज्यादा क्लैरिटी, उतना ज्यादा बिट्स। तो यहाँ पे मैं 2-bit का दिखाया, 16-bit का यूज करना है तो कितने सारे कंपैरेटर्स लगेंगे? इट बिकम्स वेरी वेरी बल्की। ओके, और जितना ज्यादा कंपैरेटर यूज करोगे उतना ज्यादा कॉस्ट भी बढ़ेगा, राइट? सो दिस इज द डिसएडवांटेज ऑफ दिस सिस्टम। बट एक है, फटाफट होता ही, इट्स स्पीड इज गुड, द स्पीड इज गुड एंड इट्स अ वेरी सिंपल। एडवांटेज ये है कि सिंपलिसिटी है, स्पीड भी ठीक ठाक है, इज गुड। अगर लो बिट है तो, स्मॉल बिट्स है तो स्पीड अच्छा है, लार्ज बिट्स होंगे तो स्पीड बढ़ सकता है। ओके, दिस वॉज अबाउट साइमल्टेनियस एडीसी। नाउ वी विल सी द सेकेंड मेथड, दैट इज काउंटर टाइप ऑफ एडीसी। So this is the second type of ADC, that is counter type of ADC. Okay, this is the diagram of that counter type is ADC. Now in counter type ADC, क्यों ये बनाया गया था? क्योंकि last simultaneous is type में what was the problem? Too many counters. It becomes very bulky for high resolution. बहुत bulky हो जाता है, बहुत costly हो जाता है। यहाँ पे देखो,
if my input is compared to a variable wave, अगर मेरा कोई भी वोल्टेज आए कंपेयर करने के लिए वेरिएबल रहे मेरे पास, रेफरेंस वोल्टेज वेरिएबल रहे, तो मुझे दो तीन काउंटर की जरूरत है ही नहीं, है ना। वहां पे तीन काउंटर था, एक 1/2 हाँ 0.5 वोल्ट से कंपेयर करता है, एक 0.75 से कंपेयर करता है, एक 0.25 से कंपेयर कर रहा है। ये तीनों वोल्टेजेस अगर वेरिएबल सिग्नल में मुझे रेफरेंस में मिल जाए तो मैं एक ही कंपेरेटर में काम चला सकती हूँ। That is exactly what is happening over here. There is only one comparator which is going to compare the input, जो भी अपना analog input है, to with a reference voltage. And this reference voltage is a staircase waveform. ये exam में पूछा जाता है, what is the waveform reference voltage in counter type ADC? Very very important. It is staircase. वेवफॉर्म, स्टेयरकेस वेवफॉर्म मतलब कोई भी इनपुट दे दो वो वोल्टेज उसमें रहेगा। ओके, इट लुक्स लाइक अ स्टेयरकेस 0 1, सो समवेयर द वोल्टेज इज डेफिनेटली गोइंग टू फॉर्म ओवर देयर, इजंट इट। सो द कंपैरिजन हैपेंस विद स्टेयरकेस वेवफॉर्म, इसलिए तीन चार काउंटर्स की जरूरत नहीं है, एक ही कंपैरेटर की जरूरत है। ओके, नाउ व्हाट इज हैपनिंग इन दिस इज देयर इज वन क्लॉक पल्स व्हिच इज सेंडिंग द पल्सेस, देयर इज अ गेट एंड कंट्रोल जो ऐसे ओपन शट करता है, ओपन रहेगा तो क्लॉक पल्स आगे जाएगा, शट रहेगा क्लोज रहेगा तो काउंटर तक क्लॉक पल्स नहीं पहुंचेगा। काउंटर इज गोइंग टू काउंट द पल्सेस, इट इज गोइंग टू सेंड टू अ लेवल एम्पलीफायर टू एम्पलीफाई द सिग्नल, एंड देयर इज अ बाइनरी लैडर। बाइनरी लैडर यही चैप्टर में लर्न किया है हमने, आर टू आर लैडर। तो दिस इज अ डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर, ठीक है। तो यहाँ से जो भी नंबर आने वाला है काउंटर का 001 002 010 जो भी है, उसको वो एनालॉग में यहाँ पे वेवफॉर्म में बना देगा। ओके, एंड दिस एनालॉग, ये दो एनालॉग वैल्यूज कंपेयर होने वाले हैं। अगर नॉन इन्वर्टिंग सेम वैल्यू, कंपैरेटर का थियोरी चेंज नहीं होता, अगर नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल प्लस वाला जो टर्मिनल है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल का वोल्टेज अगर इन्वर्टिंग से ज्यादा है तो आपको हाई मिलेगा आउटपुट, अगर इन नॉन इन्वर्टिंग का इन्वर्टिंग से छोटा है और माइनस वाला अगर बड़ा है तो आपको मिलेगा लो लॉजिक। जब हाई लॉजिक मिलेगा तब गेट ओपन होता है और क्लॉक जाता है, जब आउटपुट में लो आता है तो गेट बंद हो जाता है, क्लॉक पल्सेस काउंटर तक नहीं पहुंचता है, ठीक है। लेट अस टेक अ स्मॉल एग्जांपल। फॉर एग्जांपल, फर्स्ट कंडीशन में हमेशा सब कुछ रीसेट होता है, राइट। रीसेट मीन्स द काउंटर इज एट 000। फॉर एग्जाम्पल, आई एम टेकिंग एनालॉग इनपुट 3 वोल्ट्स, मुझे 3 वोल्ट का मुझे डिजिटल में कन्वर्ट करना है। ये एडीसी है ना, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, मतलब मुझे 3 वोल्ट का मुझे चाहिए, राइट। 3 वोल्ट का मुझे डिजिटल में चाहिए, तो मुझे आंसर क्या आना चाहिए, मुझे चाहिए 0011, ये आना चाहिए कहीं ना कहीं, राइट। सो दिस इज 0000, फाइन। नाउ द 00 गोज टू द लेवल एम्पलीफायर, 0 बाइनरी लैडर उसको कन्वर्ट करता है एनालॉग में, 000 का एनालॉग क्या होगा, डेफिनेटली 0 होगा। 3 इज कंपेयर्ड विद 0, 3 0, कौन सा बड़ा नंबर है, 3 बड़ा है या 0 बड़ा है, ऑब्वियसली 3 इज बिगर। 3 इज कनेक्टेड टू विच टर्मिनल, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे, राइट। नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल का अगर वोल्टेज बड़ा है, इफ इट इज ग्रेटर than the inverting terminal, you get plus Vsat, and in digital electronics, plus Vsat means high logic. So the output you will get high logic. Once you get high logic, the gate opens, clock pulse is transferred to the counter. The counter counts the pulse. Now it becomes 0001. Right, first bar was, so it is the counter is incremented by 1. It was because it gate pulse mila na, so I mean clock pulse mila, usne count kiya, it becomes 1. Again, it will pass through the amplifier and to the binary ladder. 00001 matlab kya hota hai analog mein, decimal value mein, it becomes 1. Compare 3 and 1, kaun sa bada hai, 3. कौन से टर्मिनल पे है, नॉन इन्वर्टिंग, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे है तो आउटपुट क्या आएगा, हाई।
high hai. If it is high, gate and control gate opens, one more clock pulse will go. Okay, clock pulse aaya. Counter ne count kiya, it becomes now 0010. Level amplifier, binary ladder को 0010 मिला. 0010 मतलब कौन सा decimal value है ये? It is 2. कौन सा decimal value? It is 2. Again compare करो 3 and 2. Which is the bigger number? This is the non-inverting terminal. 3 is bigger, no? 3 is bigger. Non-inverting is bigger. If non-inverting is bigger, again output is high. Gate opens, clock pulse is allowed to travel. Counter फिर से count करता है. 0011 increment होता है. Increment मतलब एक से बढ़ना है ना. So it is 0011. Again it goes to the binary ladder. Binary ladder ये digital value को analog में convert करता है. 0011 मतलब कौन सा है value? It is 3. Compare करो, which one is greater? 3, 3, both are equal. Now when both the inputs of a comparator are equal, I told you just before, the output is 0. So now when it is 0, the gate closes. The gate closes, no clock pulse is allowed to go into the counter, and the counter freezes with this number. So what is this number and in which format is it? This is 0011, exactly what we wanted in digital. And the number which we have given. Analog में कौन सा number था ये? 3. ये 3 है, ये 3 है, हाँ ये 3 है. Digital में है, हाँ ये digital में है. यही answer चाहिए था हमको. ठीक है? अभी अगर this is any number, any voltage you give, comparator करते रहेगा. One एक से compare करते रहेगा, एक से compare करते रहेगा. तो इसका problem क्या है पता है? है ये बहुत fast फटाफट हो तो जाता है, right? अगर छोटे वैल्यूज है तो अभी 3 है तो 0 1 2 3 इतने ही उसको क्लॉक पल्स काउंट करने थे. अगर मैं देती हूँ 25 वोल्ट्स तो ये कितना काउंट करेगा? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 से 25 तक काउंटर काउंट करते करते कितना टाइम लगेगा सोचो. सो दिस इज वन ऑफ द डिसएडवांटेजेस ऑफ काउंटर टाइप डिजिटल टू एनालॉग काउंटर, राइट? So this circuit can be used in a closed loop also. इसका एक और फायदा है, इसमें कोई भी अगर error आता है, error signal output में generate होता है, तो वो भी input में चला जाता है. आपको समझ में आ जाता है feedback में कि कहीं तो error detect हुआ है, क्योंकि staircase signal में गड़बड़ आने लगता है, थोड़ा सा ऐसे ऐसे आड़ा तेड़ा आने लगता है. तो अपने को पता चलता है अरे कहीं तो कुछ तो गड़बड़ हुआ है. तो यू कैन रीसेट द सिस्टम, वापस जीरो से स्टार्ट कर सकते हो. लेकिन इसमें टाइम बहुत लगता है. अगर छोटे छोटे नंबर्स है तो कन्वर्जन फटाफट होगा. अगर बड़े बड़े नंबर्स है तो बिकॉज दिस अ काउंटर, इट विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम फॉर काउंटिंग. ओके, क्लियर है? सो दैट इज द ड्रॉबैक. कन्वर्जन टाइम रिक्वायर्ड इज लॉन्गर, बहुत टाइम लगेगा काउंट करते करते. एडवांटेजेस, हाई रेजोल्यूशन, राइट? एंड इट रिक्वायर्स ओनली वन कंपैरेटर, देयरफॉर बहुत ज्यादा बल्की नहीं है, कॉस्टली नहीं होगा. दैट इज द एडवांटेज. सो दिस ओवर हियर वी एंड द चैप्टर. प्लीज गो थ्रू इट. इट कंटेन्स ओनली 12 मार्क्स बट इट इज वेरी स्कोरिंग. ओके, द न्यूमेरिकल्स आर आस्क्ड ओनली ऑफ डिजिटल टू एनालॉग. ADC का सिर्फ थियोरी आता है. सो प्लीज प्रैक्टिस दैट. एनी डाउट प्लीज रीच आउट टू मी, एंड हैप्पी लर्निंग. थैंक यू.